अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि छींक कभी भी किसी भी वक्त अचानक आ जाती है। इसके हवाले से कई लोग ये समझते हैं कि ये दर हकीकत जरासीम फैलाने का एक ज़रिया है, और ऐसा समझना कुछ गलत भी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे बैक्टीरिया और वायरस इस छींक के साथ जिस्म से बाहर आते हैं, जो कि इर्द गिर्द बैठे हुए लोगों के लिए ख़तरनाक साबित हो सकते हैं। मगर ये छींकने वाले शख्स के लिए एक नेमत होती है। इसी वजह से छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने का हुक्म मौजूद है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि छींक क्या है? दोस्तों, ये हमारे जिस्म का एक मुदाफ़ाती निज़ाम है, जिसका बराह रास्त ताल्लुक़ हमारे एहसाब से होता है, जो कि जिस्म में मुज़र सेहत अज्जा के सांसों के ज़रिए दाखिल होने के सबब एक मुदाफ़ाती पैगाम जारी करते हैं, जिसके सबब वो तमाम अज्जा तेज़ सांसों के साथ छींक की सूरत में हमारे जिस्म से बाहर खारिज हो जाते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं छींक के फ़वाइद के हवाले से। ये हमारे जिस्म के लिए इस हवाले से बहुत फ़ायदेमंद होती है कि वो तमाम जरासीम जो हमारे सांस के साथ हमारे जिस्म में दाखिल होकर हमारे फेफड़ों तक मुंतकिल होकर हमें बड़ी बीमारी में मुब्तला कर सकते हैं, छींक के साथ जिस्म से खारिज हो जाते हैं और हमें बड़ी बीमारियों से बचाते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहने की साइंसी वजूहात। दोस्तों, एक मुसलमान की हैसियत से हदीस की रूह से छींकने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए। अब जदीद साइंसी तहकीकात से भी ये बात साबित हो चुकी है कि छींक दर हकीकत वो नेमत है जिसके आने के बाद हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। दोस्तों, छींक वो अमल है जिसके बाद 1 लाख तक जरासीम एक वक्त में हमारे जिस्म से निकल जाते हैं। छींक के सबब इंसानी सर में मौजूद जरासीम बुखारात की सूरत में निकल जाते हैं, जिससे इनके इन्फेक्शन का ख़तरा टल जाता है और दिमाग हल्का फुल्का हो जाता है। दोस्तों, ख़तरनाक जरासीम फेफड़ों में दाखिल नहीं हो सकते, इससे कबल ही छींक के सबब जिस्म से खारिज हो जाते हैं। दिमाग ताजगी महसूस करता है, नाक खुल जाता है और सांस लेने के अमल में आसानी हो जाती है। तो छींक के अमल के दौरान कुदरती तौर पर आंखें बंद हो जाती हैं, जिससे आंखों की खून की नालियों पर दबाव पड़ता है और इसमें मौजूद गर्दो गुबार साफ हो जाता है। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो पसंद आने पर हमारी इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।